वेलकम टू नॉलेज मॉल। आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे मैथ के लिए टेस्ट सीरीज जो कि आपको आने वाले एनटीपीसी एग्जाम, ग्रुप डी एग्जाम, बीएसएससी एग्जाम या फिर चाहे बीपीएससी का एग्जाम हो, सभी के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। और हाँ, मैं ये बता दूं, मैं जितने भी टेस्ट सीरीज का क्वेश्चन मैं देती हूँ वो सारे के सारे किसी न किसी एग्जाम में पूछे हुए क्वेश्चन रहते हैं, तो सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। तो आप इसीलिए इसका टेस्ट जरूर लगाएं ताकि आपको आने वाले एग्जाम में बहुत ही हेल्पफुल हो। तो चलिए लगाते हैं टेस्ट। पहला जो क्वेश्चन दिया गया है, कहता है कि 4 साल पहले ए की आधी आयु और बी की आयु के 4 गुने का सापेक्षिक अनुपात 5:12 था। 8 वर्ष बाद ए की आधी आयु उस समय बी की आयु से 2 वर्ष कम होगी। तो बी की आपको वर्तमान आयु बताना है कि क्या होगी। तो चलिए, यहाँ पे क्या दिया गया है, A/B का रेशियो दिया गया है 5:12, लेकिन इस रेशियो में क्या है कि ये ना 4 साल पहले का है, उसमें भी क्या दिया गया है रेशियो, 4 साल पहले ए और बी का एग्जैक्ट नहीं दिया गया है, उसमें भी ए का आधा आयु और बी के 4 गुने का रेशियो दिया गया है। तो अगर 4 साल पहले हम एक्चुअल एज की बात करें तो ये आधी अगर एज है तो एक्चुअल में लाने के लिए इसे हम क्या करेंगे, 2 से मल्टीप्लाई करेंगे, और ये ना 4 गुना करके दिया हुआ है तो इसे निकालने के लिए हम क्या करेंगे, 4 से भागा लगाएंगे। तो इस तरह से जो रेशियो हो जाएगा हमारा 10x हो जाएगा और यहाँ पे कट के 3x हो जाएगा। ओके, अब हम वर्तमान में इसे लाने के लिए क्या करेंगे, ये तो 4 साल पहले की बात हो गई, तो वर्तमान में लाने के लिए आपको क्या करना होगा, दोनों में 4 ऐड करना होगा। तो ये हमने ऐड कर दिया। अब क्या कहता है कि 8 वर्ष बाद ए की आधी आयु, चलिए 8 वर्ष बाद की पहले हम लोग बात कर लेते हैं। 8 वर्ष बाद आयु क्या हो जाएगा, 10x + 4, तो ये था ही, इसमें 8 और ऐड करना होगा, यहाँ भी क्या करना होगा, 8 और ऐड करना होगा। तो इसके बाद क्या हो जाता है ना कि ए की आधी आयु उस समय बी की आयु से 2 वर्ष कम होगी, ऐसा कहा गया। तो चलिए, ए का कितना हो जाएगा आयु, 10x + 12, और इसका हो जाएगा 3x + 12। कहता है ए की आधी आयु, इसकी जो आधी आयु होगी उस समय बी की आयु से 2 वर्ष ये जो है कम होगी, इसकी आधी आयु। तो बराबर करने के लिए हम क्या कर सकते हैं, 2 वर्ष आप इसे कम कर दीजिए या फिर 2 इसमें ऐड कर दीजिए, दोनों में से कोई भी काम कर सकते हैं आप। अब चलिए क्रॉस में कर देते हैं हम लोग मल्टीप्लाई, तो 10x + 12 हो जाएगा, और यहाँ पे 3x में मल्टीप्लाई होगा तो 6x हो जाएगा, और 12 में 2 अगर माइनस कर दे तो यहाँ पे मल्टीप्लाई होके कितना हो जाएगा, यहाँ 10 और 2 कितना हो जाएगा मल्टीप्लाई होके 20। अब इसे इस साइड करेंगे तो माइनस हो जाएगा, बचेगा 4x, और ये इधर जाके माइनस होगा, बचेगा 8। x का मान कितना आ जाएगा, 2। आपसे पूछा गया कि b की वर्तमान आयु क्या है, तो b की वर्तमान आयु तो ये थी ना, तो इस पे हम लोग पुट करेंगे 3 × x का मान 2 और +4, यानी कितना हो जाएगा, 10 ईयर। इसका आंसर हो जाएगा आपका 10 साल, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि 3 संख्याओं में पहली और दूसरी का औसत दूसरी और तीसरी संख्या के औसत से 15 अधिक है, तो इन तीनों संख्याओं में पहली और तीसरी संख्या का अंतर बताना आपको क्या है। सबसे पहले 3 संख्याएं ले लेते हैं, A, B और C। क्या कहा गया, पहली और दूसरी का औसत, तो पहला और दूसरा का अगर औसत की बात करें तो कितना हो जाएगा ये, और कहता है कि दूसरी और तीसरी संख्या का औसत, तो दूसरी और तीसरी संख्या का औसत, यहाँ पे आप कॉमा दे के लिख सकते हैं अगर क्वेश्चन लिख रहे हैं तो, कि पहली और दूसरी संख्या का जो औसत है दूसरी और तीसरी संख्या के औसत से 15 अधिक है, ये ना इससे 15 अधिक है, तो आप माइनस करके = 15 लिख सकते हैं। एलसीएम लेंगे तो 2 आ जाएगा, a + b, यहाँ पे माइनस है तो सबका चिन्ह चेंज हो जाएगा, तो = हो जाएगा 15, जिसमें कि ये +b -b तो कैंसिल हो गया। अब a - b = क्रॉस में मल्टीप्लाई होगा तो कितना आ जाएगा, 30। आपसे पूछा क्या गया कि इन तीनों संख्याओं में पहली और तीसरी संख्या का अंतर, तो पहली और तीसरी संख्या का अंतर कितना निकल गया, 30, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है क्वेश्चन हमारा कि 4 क्रमिक सम संख्याओं का योग 3 क्रमिक विषम संख्याओं के योग से 105 अधिक है। यदि सबसे छोटी विषम संख्या और सबसे छोटी
सम संख्या, यहाँ पे सम होगा, सम संख्या का योग 55 है तो सबसे छोटी सम संख्या क्या है। अब यहाँ पे देखिए सम संख्या और विषम संख्या की बात कही गई है, किसी के बारे में कुछ दिया नहीं है, तो हम क्या करेंगे ना, सम और विषम, सम पहला सम संख्या को आप x मान लीजिए, तो इसका दूसरा क्या हो जाएगा x+2, फिर x+4 और x+6, चूंकि 4 सम संख्या की बात की गई है वो भी क्रमिक, और इसमें 3 क्रमिक विषम संख्या, आप इसे ना y मान लीजिए, तो हो जाएगा क्या ये y+2 और y+4। सम और विषम दोनों में आपका 2-2 का क्रमिक अंतर होता ही है। अब इन दोनों का योग कहता है 3 क्रमिक विषम संख्या के योग से 107 अधिक है, इसका योग इसके योग से 107 अधिक है, तो अगर जोड़ करें तो कितना आ जाएगा 4x+12 माइनस 3y+6 इक्वल टू 107 हम लिख सकते हैं। चलिए 4x+12 माइनस 3y माइनस 6 इक्वल टू 107। अब यहाँ पे क्या करेंगे कि 4x माइनस 3y हमने लिखा, 12x और यहाँ पे -6 है, दोनों को अगर सॉल्व करेंगे तो +6 आएगा, जो कि इस साइड जाके फिर माइनस हो जाएगा और कितना आ जाएगा 101। ये निकल गया आपका समीकरण 1। दूसरा कहता है कि सबसे छोटी जो विषम संख्या है और सबसे छोटी सम संख्या, इन दोनों का योग ना 55 है, तो सबसे छोटी सम संख्या x और विषम संख्या y, दोनों का योग क्या है 55। ये हो गया आपका समीकरण 2। अब आपको क्या निकालना है कि सबसे छोटी सम संख्या को आपने x माना है ना, यानी आपको x की वैल्यू निकालनी है। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, x की वैल्यू निकालने के लिए ना आप y को इक्वल टू कर दीजिए, तो इसे 3 से मल्टीप्लाई कर देते हैं हम। चलिए 4x माइनस 3y इक्वल टू 101। अब यहाँ पे 3 से सब में मल्टीप्लाई कीजिए, तो 3x प्लस 3y इक्वल टू 165। अब इसे ना क्या करेंगे हम, यहाँ पे प्लस है ये, अब यहाँ पे इसे सॉल्व कर देते हैं, तो ये तो आपका कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे बचेगा 7x और इसे ना हम जोड़ देते हैं, तो 266 आ गया। 7 से आप इसे कट करेंगे तो x का मान कितना आ जाएगा 38। आपसे पूछा गया था सबसे छोटी सम संख्या, तो सबसे छोटी सम संख्या का मान क्या x है ना, x का मान आ गया 38, तो यही होगा आंसर ऑप्शन नंबर डी। अगर इसमें विषम संख्या पूछा जाता सबसे छोटा तो हम लोग y का मान निकालते, या सबसे बड़ी सम संख्या तो x+6 में मान पुट करते। ठीक है, जो पूछा जाता हम उसका आंसर दे सकते थे। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि x रुपया निवेश के साथ A एक व्यापार आरंभ करता है। व्यापार आरंभ होने के 4 माह बाद B x प्लस 7500 रुपये के साथ उसमें शामिल हो जाता है। तो आपको बताना यहाँ पे कहता है कि कुल प्राप्त वार्षिक लाभ 51,000 रुपये है और उसमें से लाभ में से A का हिस्सा 27,000 है, तो X का मान क्या होगा। सबसे पहली बात, टोटल आपका प्रॉफिट हुआ है 51,000 का, जिसमें कि A का हिस्सा 27,000 है, तो इसमें B का हिस्सा कितना होगा। तो 51,000 में हम 27,000 को क्या करेंगे, माइनस कर देंगे, तो कितना आ जाएगा 24,000। ओके, अब चलते हम लोग A बाय B करते हैं। A कितना रुपया लगाया, x रुपया, B ने कितना लगाया, x प्लस 7500 रुपये, और लेकिन यहाँ पे 1 साल का चला है बिजनेस उसका, तो इसमें कहता है कि जो B शामिल हुआ दूसरा, वो 4 माह के बाद शामिल हुआ है। तो अगर आप 4 माह के बाद आते हैं तो आपका व्यापार कितने महीने के लिए, 8 महीने के लिए, और ये तो इसके बारे में कुछ कहा नहीं गया, तो ये यानी कि फुल्ली स्टार्टिंग टू एंड है, यानी कि 12 मंथ के लिए है, तो इक्वल टू यहाँ पे प्रॉफिट हमने लिख दिया। ओके, अब आप इसे सॉल्व कर लीजिए। ये 0 और 0 तो कैंसिल हो गया, 8 से कर दीजिए आप 3 टाइम में, 3 से कट दीजिए आप 9 टाइम में, और कटेगा 3 से काट दीजिए। अब कर दीजिए क्रॉस में मल्टीप्लाई, तो यहाँ पे 4x हो जाएगा, इसे करते हैं क्रॉस में मल्टीप्लाई, तो 3x प्लस 75 और 3 को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा 225, और यहाँ पे 00 हमने पुट कर दिया। ओके, अब यहाँ पे देखिए इसे इस साइड करेंगे तो माइनस होके x का मान कितना आ जाएगा, इतना आ गया। आपसे पूछा कि x का मान क्या होगा, तो x का मान इतना आ गया, यानी कि यही आंसर होगा। अगर आपसे पूछता कि B ने कितना निवेश किया, तो यहाँ पे हम पुट करते हैं x प्लस 7500 में, तो इसके अनुसार से आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दो रेलगाड़ियां एक ही स्थान से एक ही दिशा में चलती है। पहली रेलगाड़ी एक नियत समय पर 30 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से तथा दूसरी 6 घंटे के बाद 60 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती है। दूसरी गाड़ी पहली गाड़ी को कितने देर में पकड़ लेगी। अब यहाँ पे देखिए दो ट्रेन है, मान लिया जाए यहाँ से होना है ओपन, यहाँ से खुलने वाली है, एक ट्रेन चल चुकी और इसके 6 घंटे के बाद फिर दूसरी ट्रेन चली। पहली वाली का स्पीड था कितना, ये दिया गया है आपका 30 किलोमीटर प्रति घंटा और दूसरी ट्रेन जो बाद में चली 6 घंटे के बाद उसका स्पीड था 60। तो कहता है कितना देर में वो उसे पकड़ लेगी। क्योंकि स्पीड अगर ज़्यादा हो तो आपके आगे जो भी ट्रेनें हैं, जो भी गाड़ियां हैं, आप उसे चाहे टाइम जितना लग जाए कभी ना कभी आप उसे पकड़ लोगे। तो यहाँ पे आपसे निकालना है, सबसे पहले ये निकालिए कि चूंकि 6 घंटे में कुछ तो डिस्टेंस तय किया होगा ना पहली रेलगाड़ी ने, तो 6 घंटे में तय की गई दूरी ए द्वारा, तो दूरी बराबर क्या होता है, चाल गुने समय। तो चाल तो उसका 30 और समय 6 घंटा यानी कि 180 किलोमीटर की दूरी को तय कर लिया। यानी कि जैसे मान लिया जाए ये ट्रेन यहाँ आ चुकी है और अभी ये ट्रेन यहाँ से खुली ही है, तो बीच में यही फासला है ना, ये फासला तय हो गया, मीन्स ट्रेन को वो पकड़ लेगा। तो ये समय कितना लगेगा, तो समय बराबर सीधा होता है डिस्टेंस बाय स्पीड। तो डिस्टेंस कितना है आपका 180, स्पीड चूंकि समान दिशा में होता है तो हम लोग क्या करते हैं, माइनस करते हैं, तो माइनस कर लेंगे। 180 बाय यहाँ पे 30 हो जाएगा, यानी कि 6 घंटे के बाद वो उसे पकड़ लेगी। तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका आंसर। इसी में आपको क्या किया जाता है, कभी कभी टाइमिंग दे दिया जाता है कि मान लिया जाए 11 बजे या 10 बजे पहली ट्रेन खुली और 6 घंटे के बाद दूसरी ट्रेन खुली, तो कितने बजे पकड़ लेगी। तो आपको ना क्या करना होगा, उसमें उतना घंटा क्या करेंगे, ऐड कर देंगे। इस तरह के सवाल मैंने पहले भी बता चुकी हूँ आपको। चलिए देखते हैं आगे क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कहता है कि एक डिनर सेट 648 रुपीज में बेचने पर एक आदमी को लागत मूल्य का 1/9 का नुकसान होता है। यदि वह 810 रुपया में बेचा जाता तो उसे कितने प्रतिशत का लाभ या हानि होता। यहाँ पे आपका दे दिया गया है क्या, एसपी दिया गया आपका सेलिंग प्राइस कितना 648 रुपीज। अब यहाँ पे ये कहा गया कि अगर जब बेचता है ना 648 में, तो एक आदमी को लागत मूल्य का 1/9 नुकसान होता है। लागत मूल्य यानी कॉस्ट प्राइस और लॉस, इन दोनों के बारे में बताया गया। लागत मूल्य का 1/9, तो मैंने बार बार बताया जिसे आप तुलना कर रहे हैं आप उसे ऐसी संख्या मान लें जो कि अगर बटे में है ना तो उसके हर से वो कट जाए। तो इसे आप 9 मान लीजिए, तो लॉस कितने का हो जाएगा, 1 का एग्जैक्ट। यहाँ पे 9x में अगर उसने खरीदा और लॉस उसे 1 रुपये का हुआ, यानी 1x आप इसे मान के चलते हैं, तो वह उसे बेचा कितने में होगा, बेचा होगा उसने कितने में, 9x माइनस x यानी कि 8x में उसने उसे बेचा होगा। 8x में बेचा और बेचा कितने में, 648 में। इसे कट कर दें तो x का मान कितना आ जाएगा, 81 आ जाएगा। अब आप इससे ना CP निकाल सकते हैं। CP आपने कितना मान रखा था 9x, तो 9x में हम पुट कर देते हैं 9 × 81, यानी कि कितना हो जाएगा 729 रुपीज आ गया इसका CP। अब कहता है कि अब दोबारा जो वह बेचेगा 810 रुपया में अगर बेचा जाए तो क्या होगा। तो आप देखिए 729 में आपने खरीदा और 810 में आपने उसे बेचा, तो क्या हो जाएगा आपको प्रॉफिट कितने का, आप इसे माइनस करके निकाल लेंगे। तो कितना आ जाएगा यहाँ माइनस करने के बाद 81। अब इसका परसेंटेज आपको निकालना है, तो प्रॉफिट का परसेंट कैसे होगा, प्रॉफिट हुआ 81 का, प्रॉफिट हमेशा कम पे इंटू 100। अब इसे अगर कट करें तो आप 9 टाइम में कंप्लीटली कट कर देंगे। अब 9 से इसे कंप्लीट तो काट नहीं सकते हैं, ये आ जाएगा पूर्णांक में 11.1/9%। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यदि एक गोली का आयतन तथा पृष्ठीय क्षेत्रफल का संख्यात्मक रूप से समान है, यानी दोनों का मान संख्यात्मक रूप से इक्वल है, तो आपको बताना है कि इसकी त्रिज्या कितनी हो जाएगी। एक गोला है, इसका आयतन यानी कि वॉल्यूम क्या हो जाएगा 4/3 πr3, ये हो गया इसका वॉल्यूम। अब इसका पृष्ठीय यानी कि सरफेस एरिया क्या हो जाएगा 4πr²।
चलिए इस दोनों का आप कट कीजिए तो यहाँ पे देखिए 4 पाई और 4 पाई तो कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे आर स्क्वायर दिया गया है तो, और हाँ ये क्या है, दोनों बराबर है इसीलिए हमने इक्वल टू किया। यहाँ पे आर स्क्वायर है, यहाँ आर क्यू है, अगर इसे कैंसिल करें तो 1 आर यहाँ पे बच जाएगा, तो आर का मान क्रॉस में मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा 3, यानी कि इसकी त्रिज्या कितनी हो जाएगी 3 इकाई, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि एक जार में 72 लीटर शुद्ध दूध है जिसमें कि 18 लीटर पानी मिलाना है। अगर जार से मिश्रण का 45 लीटर निकाला जाए तो आपको बताना है कि जार में दूध की बची हुई मात्रा क्या है। तो यहाँ पे देखिए, अगर 72 लीटर था मिल्क, इसमें आपने वाटर अगर 18 लीटर मिला दिया तो टोटल जो हो गया वो कितना हो गया मिश्रण 90 लीटर, इसमें आपका मिल्क और वाटर दोनों मिक्स है। इसी से आपने 45 लीटर निकाल लिया तो बचा कितना आपके पास 45 लीटर। अब इसमें आपको बताना है कि दूध कितना है। तो सबसे पहले ना इसके लिए मिल्क और वाटर का रेशियो निकालना जरूरी है। मिल्क था 72, इसमें मिलाया कितने 18 लीटर वाटर, तो इसका रेशियो क्या आ गया 4:1 का रेशियो आ गया। तो ये आप चाहे रेशियो जब निकल जाए और अगर उस मिश्रण से चाहे आप कितना भी निकाल लें, रेशियो चेंज नहीं होता है। रेशियो चेंज तभी होगा जब आप ऊपर से उसमें या तो प्योर मिल्क मिला दे या फिर वाटर मिला दे, तभी उसका रेशियो चेंज हो सकता है। बाकी ऐसे उसमें कितना भी निकाल ले रेशियो चेंज नहीं होगा। तो यही रेशियो इसमें भी रहेगा। तो मिल्क का रेशियो आपको निकालना है। मिल्क का रेशियो कितना 4 है, कितने में 5 में, तो फिर 45 में कितना, यानी कि 36 लीटर निकल जाएगा आपका आंसर, ऑप्शन नंबर